ये गाड़ी चली है 1,88,606 किलोमीटर, ऑलमोस्ट 2 लाख होने वाली है। ओके गाइस, हेयर द एडजस्टर जो कि अभी हमने निकाला है। What's up people, welcome back to the channel, welcome back to another video. So guys, today we have Innova Crysta and इसमें एक अजीब सी आवाज़ आ रही है, तो बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए पहले आपको ये आवाज़ सुनाता हूँ एंड देन वील स्टार्ट दिस वीडियो गाइस। ओके गाइस, सो एज यू जस्ट हर्ड द साउंड कि कैसी अजीब सी आवाज़ आ रही है, तो वो जो क्लिप अभी आपने पहले वाली देखी उसमें मैंने माइक नहीं लगाया था जानबूझ के, ताकि आपको जो आवाज़ है जो आ रही है वो क्लियरली सुना पाऊँ। तो मुझे लग रहा है कि ये इसके पुली की, यहाँ जो इसकी जो वी बेल्ट होती है ऑल्सो नोन एज फैन बेल्ट, उसका जो टेंशनर होता है या तो उसकी आवाज़ है या तो पुली की आवाज़ है। सो लेट्स सी। और अगर देखा जाए गाड़ी कितनी चली है एक बार वो भी देख लेते हैं। तो इग्निशन मैंने ऑन कर दिया है, ये शेडो पीछे से बहुत रहा है, ये देखो। ये गाड़ी चली है 1,88,606 किलोमीटर, ऑलमोस्ट 2 लाख होने वाली है। तो उसके बाद इतनी मेंटेनेंस तो यार नॉर्मल है, नो बिग डील। तो चेक करते हैं। एंड एज यू कैन सी अजमत भी ऑलरेडी लग चुके हैं। अजमत भी आपको क्या लग रहा है? मेरे को तो इसके एडजस्टर ही ना, हाँ मेरे को भी लग रहा है। तो वही जो मैं बोल रहा था, वी बेल्ट का जो टेंशनर होता है एडजस्टर, उसकी आवाज़ लग रही है। हो सकता है कोई बैरिंग या पुली हो, तो वो एक बार चेक करते हैं। ओके गाइस, तो हमने खोला खाली शुरू कर दी है। यहाँ पे कूलेंट का होज लगा होता है, वो पड़ा, तो ये खोल दिया है हमने। ठीक है, क्योंकि अब हमें जगह चाहिए बेसिकली, ताकि हम इसकी वी बेल्ट और इसका टेंशनर है वो बाहर निकाल सकें। तो अगेन इसका मैं कोई टाइम लैप्स नहीं बना रहा, तो अजमत भैया को इसको खोलने देते हैं और जब खुल जाएगा फिर आपको बताऊंगा क्या क्या इसमें हम चेंज करेंगे। ओके गाइस, अल्टरनेटर जो है अब वो बाहर आने जा रहा है, क्योंकि इसका जो पुली है वो भी ख़राब है, तो इससे बैटरी निकाल दी है हमने। ठीक है, अब ये अल्टरनेटर है, देखो ये बस आ ही गया बाहर। ये लो, आ गया। नीचे लग रहा है इसका कपलर वायर का। देख रहे हो कितनी कम स्पेस होती है जहाँ से काम करना पड़ता है, देखो वहाँ लगा हुआ था और ये फाइनली बाहर है। इसका जो पुली है हमें ये चेंज करना है। रुको इसको सुनाते हैं। अब माइक में पास ले जा रहा हूँ, आपको आवाज़ सुनाते हैं। सो एज यू हर्ड गाइस, कैसे ये टक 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 आवाज़ कर रहा है। तो दिस इज़ वन ऑफ द नॉइज़। बाकी एडजस्टर जो है वो भी चेंज होगा, वी बेल्ट भी चेंज होगी इसकी। सो हियर कम्स आउट द वी बेल्ट। वी बेल्ट दिखाओ एक बार, ये देख रहे गाइस इसमें कैसे क्रैक्स आ रहे हैं। तो आपको शायद लग नहीं रहा होगा, बट ये देखो, ये देख रहे हो, छोटे छोटे क्रैक्स आपको हर जगह मिलेंगे। ये देखो, तो ये बेसिकली ड्राई हो जाती है और चल चल के घिस जाती है। ये देखो, अब जब नई वाली आएगी ना, मैं वो भी आपको ऐसे करके दिखा दूंगा। ये देखो, और ये देखो हालत। और ये आ गए हैं भाई साहब हमारे सामने। ओके गाइस, हियर द एडजस्टर जो कि अभी हमने निकाला है। तो ये ऐसे आपको इसमें मैं आवाज़ सुना नहीं पाऊंगा, क्योंकि जब इस पर लोड पड़ता है ना, जब बेल्ट इस पर कसी जाती है, तब इसके अंदर ना यहाँ पे स्प्रिंग होता है। वो जब ऐसे ऐसे हिलता है ना इंजन लोड के हिसाब से, जब एक्सीलरेट करते हो बेल्ट फास्ट होती है, वो बहुत आवाज़ करता है इसके अंदर। तो अब इसको नया डालते हैं। ठीक है, नया, ये नया ऑल्टरनेटर पुली एंड न्यू वी बेल्ट। ऑलराइट गाइस, हियर इज द न्यू एडजस्टर। ठीक है, ये हम इसमें डाल रहे हैं। तो ये जेन्युइन टोयोटा नहीं है, ठीक है, ये गेट्स का है। गेट्स इज़ द ब्रांड जो कि खुद टोयोटा को और बहुत से OEMs में सप्लाई करती है। तो ये अराउंड 4800-5000 के आसपास रहता है, और जेन्युइन टोयोटा इज़ अराउंड 11,500, अराउंड 60% का डिफरेंस है। एंड दिस इज़ इक्वली एज गुड।
तो हम ये इसमें इंस्टॉल कर रहे हैं, क्लाइंट को बता दिया है। और ये लगाते हैं, उसके बाद वी बेल्ट लगाएंगे और अल्टरनेटर पुली जब वो चेंज होगा वो भी मैं आपको दिखा दूँगा। ऑलराइट गाइस, टेंशनर लग गया है नया, ठीक है, वी बेल्ट चढ़ा दिया है। तो चढ़ाने से पहले आपको दिखाना भूल गया। अब देखो इसको मैं ऐसे करूँगा, ये देखो आपको इसमें कोई क्रैक्स नहीं दिखेंगे, ये देख रहे हो आप। कहीं से भी इसको दबा लो, उसमें जैसे माइक्रो क्रैक्स आ रहे थे, ये देखो ये पड़ी है पुरानी। इसको मैं दबाऊंगा, ये देखो ये दिख रहे हैं, ये माइक्रो क्रैक्स जो आ रहे हैं, इस साइड से भी आ रहे हैं, देखो। तो ये आपको दिखने में छोटे लग रहे होंगे, जैसे देखो ये आ रहे, लेकिन भाई जब इंजन इतनी हीट होती है ये बेल्ट और इतनी स्पीड पे घूमती है, ये क्रैक्स जो है ना, ये इसको तोड़ सकते हैं आप। ये देखो ये नई बेल्ट में ये आपको कहीं नहीं दिखेंगे, कहीं से भी आप देख लो, ये देखो। सो दिस इज़ द रीज़न कि हम ये बेल्ट बदल रहे हैं। अब रह गया सिर्फ अल्टरनेटर का बैरिंग, वो लग गया, कहाँ है दिखाना? हाँ अभी लग रहा है। अच्छा, तो अब अल्टरनेटर एक बार आ जाएगा तो वो भी आपको दिखा दूंगा कि उसका बैरिंग भी हमने जो पुली है, सॉरी बैरिंग बोल रहा हूँ मैं, पुली वो चेंज कर दी है। ये लो गाइस, ये आ गया है नया पुली लग के, एकदम नया चमचमाता। और ये लग गया है इसका कैप, लो ठीक है। अब हमारा टेंशनर चेंज हो गया, वी बेल्ट चेंज हो गई, इसका पुली चेंज हो गया। अब इसको वापस इंस्टॉल करते हैं और फिर गाड़ी स्टार्ट करके आपको दिखाऊंगा। चलो जी लगाओ। ओके गाइस, फाइनली ऑल वर्क इज़ डन, ठीक है। ऑल्टरनेटर लग गया है, जैसे कि आप वो देख सकते हो। उसका बैरिंग पुली जो है आपको नया नया चमकता हुआ दिख रहा होगा, ठीक है। अब गाड़ी स्टार्ट करते हैं। अजमदिया करना स्टार्ट, अब देखना आवाज़ नहीं आएगी। सो हियर इट इज़ गाइस, पहले आपने सुना था कितनी आवाज़ आ रही थी, ऑल साइलेंट नाउ। गाड़ी को करते हैं बंद, इसको लगाते हैं वॉशिंग पे, बिल बनाते हैं इसका, और आपको एक सेकंड में बता रहा हूँ कि इसमें टोटल कितना खर्चा आया। ऑलराइट पीपल, फाइनली इनोवा रेडी होके जा चुकी है। अब बात कर लेते हैं इसके टोटल बिल की। सो जितना भी हमने इसमें काम किया, 3 ही चीज़ें मेजरली चेंज हुई है और लेबर है, तो ये सब कुछ मिला के इसका जो टोटल बिल बनाया है दैट इज़ अराउंड 11,000 रुपीज़, 11,000 रुपये। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर हम जेन्युइन टोयोटा का वो डालते इसमें टेंशनर, तो उसका जो टेंशनर का प्राइस है वो ही लगभग 11,800 या 11,300 रुपये है। तो हमने गेट्स का डाला। गेट्स जो है वो OEM मैन्युफैक्चर है, मतलब गेट्स, कॉन्टिनेंटल, यही ब्रांड हैं जो कि ये चीज़ें प्रोड्यूस करके खुद बना के इन कंपनियों आगे सप्लाई करते हैं। सो या टोटल वॉज 11,000 रुपीज़ ऑल इंक्लूसिव। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो गाइस, आई विल कैच यू इन द नेक्स्ट वन। टिल देन टेक केयर, पीस आउट। Come on, get that money, money.